हाय फ्रेंड्स, ये मैंने थोड़ा सा मेरे घर पे ना आटा बचा हुआ था, तो मैंने उसको फेंका है, ऐसे करके फेंक कर क्या रखा है। तो मुझे लगा था गाय वगैरह वगैरह आएगी तो खा लेगी। लेकिन अभी आप देख पा रहे होगे, ये जो चिड़ियाँ दिख रही है ना आपको, ये सारी की सारी ये मेरे हस्बैंड की देन है, क्योंकि वो डेली मॉर्निंग में इन लोगों को थोड़ा थोड़ा करके राइस देते हैं। तो ये सब आने लगी, अब ये पास में आती हैं। तो इसमें से एक देख रहे होगे आप, ये अभी आएगी, ये ब्लैक, ये अपनी गौरैया है। ये किसी को खाने नहीं दे रही है। ये ऐसा ही राइस के टाइम पे भी करती है, जब हस्बैंड मॉर्निंग में मेरे राइस डालते हैं तो ये वहाँ पे भी ऐसे ही शैतानी करती है। अभी देखो ये कितनी शैतान है, ये किसी को खाने नहीं दे रही है और सभी को दौड़ा रही है। मतलब मैंने तो ऐसे लड़ाई करते कभी चिड़िया को देखा नहीं।